अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, माय नेम इज़ मोहम्मद इलियास, कंप्यूटर लेक्चरर फ्रॉम सिटी कॉलेज ऑफ साइंस एंड कॉमर्स मुल्तान। जी बेटा, आज हम टेस्ट डिस्कस करेंगे सब्जेक्ट कंप्यूटर, क्लास ICS, फर्स्ट ईयर, टेस्ट नंबर 5। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गोइंग टू स्टार्ट फ्रॉम MCQs एंड द फर्स्ट वन इज़ अ वायरस डैट रेप्लिकेट्स इटसेल्फ इज, एंड द फॉलोइंग ऑप्शंस आर दीज एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन डी। After that, list of documents waiting to be printed on printer is called print queue, print stack, print preview, print list, and the right answer is option A. And the next one is the most widely used web protocol is option A HTML, option B HTTP, option C ISP, option D URL. And the right answer is option B HTTP Hyper Text Transfer Protocol। ये हमारा ऐसा प्रोटोकॉल होता है जिसको हम अपने इंटरनेट में इस्तेमाल करते हैं, जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है हमारे मैसेजेस को ट्रांसफ़र करने के लिए। Another name for main memory is secondary memory, primary storage, permanent memory, tape storage। And the right answer is option B। हम main memory को primary memory भी कहते हैं। The most familiar input device for computer is scanner, keyboard, monitor, graphic tablet, and the right answer is option B keyboard। क्योंकि हम ज़्यादातर अपने data को input करने के लिए keyboard इस्तेमाल करते हैं। A device used to connect similar network is bridge, gateway, star, bus। similar type के networks को आपस में connect करने के लिए हम bridge डिवाइस इस्तेमाल करते हैं। सो द राइट आंसर इज ऑप्शन ए। द म्यूजिक एंड स्पीच रिप्रेजेंट इमेज, टेक्स्ट, ऑडियो, न्यूमेरिक। सिंपल सी बात है बेटा, हम अपनी म्यूजिक और स्पीच को रिप्रेजेंट करते हैं ऑडियो से। सो द राइट आंसर इज ऑप्शन सी। डैश करेक्टर इन ASCII 7-bit कोड कैन रिप्रेजेंट, एंड द राइट आंसर इज ऑप्शन ए 128। And the next one is the bottom layer of OSI model is session layer, presentation layer, physical layer, application layer। आप बेटा इस डायग्राम में देख सकते हैं कि हमारे पास सबसे टॉप लेयर एप्लीकेशन लेयर होती है और सबसे बॉटम लेयर फिजिकल लेयर होती है। सो द राइट आंसर इज ऑप्शन सी फिजिकल लेयर। डैश इज यूज कंट्रोल ऑल पार्ट्स ऑफ मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ATM, CAD, CBT, CAM, and the right answer is option D. An ATM can be used to keep records, marking budgets, transfer funds, watch movies, and the right answer is option C transfer funds. The brain of computer that executes the instructions is called motherboard, CPU, RAM, ALU. The right answer is option B CPU. Dash component handles the processor communication with its peripheral, and the following options are control unit, bus interconnection, system unit, input output unit, and the right answer is option B bus interconnection. The ALU performs dash operation, logical, logging, linking, loading, and the right answer is option A. Dash is faster, RAM, ROM, hard disk, register, and the right answer is option D register. A characteristics of ROM is that is to write, rewrite, non-volatile, volatile, and the right answer is option C non-volatile. Ab hum chalte hain hamare subjective portion ki taraf. Short question jisko humne 2 marks mein define karna hai, and the first one is define pixel. A pixel is the smallest unit of a digital image or graphic that can be displayed and represented on a digital display device. Pixel हमारे small unit होते हैं, dots की तरह होते हैं, जिससे मिलकर हमारे images, graphics create होते हैं और जो screen पे हमें display करते हैं। आप बेटा यहाँ picture में देख सकते हैं, इस graphic को create करने के लिए यहाँ पे units हैं, हमारे पास pixels हैं, जिससे हमारे graphics जो हैं create होती हैं। जितने ज़्यादा पिक्सल होंगे उतनी ही हमारे ग्राफिक की क्वालिटी अच्छी होगी।
What is de facto standards? Standards are developed without any formal planning. De facto standards हमारे ऐसी टाइप का स्टैंडर्ड है जिसके अंदर हम अपने नेटवर्क को डिज़ाइन करते हैं without any formal planning. इसको बेटा आपने 2 marks में डिफाइन करना है. Define the term baseband. Baseband is a communication technique in which digital signals are placed on transmission line without change in modulation. It means that digital signals are directly transmitted over transmission line. Baseband हमारी ऐसी communication technique है जिसमें हम अपने digital signals को modulation किए बगैर transfer करते हैं directly. इसको आपने 2 marks में define करना है. What is antivirus software? Antivirus software ऐसे software होते हैं जो हमारे computer में virus को detect करता है और remove करता है. आपने इसको बेटा 2 marks में define करना था. आगे है बेटा हमारे पास question number 3 part 1. Describe high level language. High level language क्या होती है? High level language ऐसी language होती है जिसको इंसान समझ सकता है लेकिन computer नहीं समझ सकता. Near to human but far from computer, which is easily understand by human but computer could not understand directly. यानी ऐसी लैंग्वेज जिसको इंसान समझ सकता है लेकिन कंप्यूटर नहीं समझ सकता. कंप्यूटर को समझाने के लिए हम फिर ट्रांसलेटर इस्तेमाल करते हैं. ये हमारे पास डिफरेंट टाइप के हाई लेवल लैंग्वेजेस हैं जिसको हम इस्तेमाल करते हैं. स्टेट द पर्पस ऑफ सीरियल पोर्ट. इन कंप्यूटिंग सीरियल पोर्ट इज अ सीरियल कम्युनिकेशन इंटरफेस थ्रू विच इंफॉर्मेशन ट्रांसफर इन और आउट सिक्वेंशली 1 bit एट अ टाइम. आपने यहाँ पे बताना है कि सीरियल पोर्ट का पर्पस क्या है. आप यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं इसे हम सीरियल पोर्ट कहते हैं. हम अपने सीरियल पोर्ट के जरिए एक वक्त में 1 bit डाटा हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं. What is fetch instructions? Fetch instructions क्या होता है? जब भी हम अपने कंप्यूटर सिस्टम के अंदर हम instructions देते हैं प्रोसेसिंग के लिए तो सबसे पहले जाके वो स्टोर होता है रैम में. तो CPU instructions को एग्जीक्यूट करने से पहले रैम से instructions को वहाँ से लेता है. इसे हम कहते हैं fetch instructions. Fetch करके फिर उसे decode करता है और फिर उसे execute करता है. तो बेटा fetch instructions को आपने 2 marks में define करना है. What is spreadsheet? Spreadsheet क्या होती है? जिसके अंदर हमारे पास rows and columns होते हैं. आप यहाँ picture में देख सकते हैं. आपने इसको 2 marks में define करना है. आगे हम बात करते हैं What is the use of image processing system? Image processing system एक ऐसा method है जिसमें हम अपने digital images को convert करते हैं analog form में. तो इसको बेटा आपने 2 marks में डिफाइन करना था. जी बेटा अब बात करते हैं डिफाइन द टर्म वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग. वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग मींस टू कंडक्ट अ कॉन्फ्रेंस बिटवीन 2 or more पार्टिसिपेंट्स एट डिफरेंट साइट्स बाय यूजिंग कंप्यूटर नेटवर्क्स टू ट्रांसमिट ऑडियो एंड वीडियो डेटा. जैसे बेटा फॉर एग्जांपल हम लाइव चैट करते हैं, वीडियो कॉल करते हैं. तो बेटा आपने इसको 2 marks में डिफाइन करना है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या है. जी नेक्स्ट है व्हाट इज ऑटोमेटेड टेलर मशीन ATM. ATM क्या है? हमारी ऐसी मशीन है जिसके जरिए हम अपना कैश विड्रॉ कर सकते हैं. आपने इसको 2 marks में डिफाइन करना था बच्चे. जी बेटा अब हम बात करते हैं डिफरेंशिएट बिटवीन वर्कबुक एंड वर्कशीट इन एक्सेल. वर्कशीट इज अ प्लेस वेयर द यूजर एंटर्स ऑल डेटा. बेसिकली वर्कशीट हमारी ऐसी शीट होती है जिसमें रोज एंड कॉलम्स होते हैं जिसके सेल के अंदर हम अपना डाटा एंटर करते हैं. उसको हम कहते हैं वर्कशीट. अब कलेक्शन ऑफ वर्कशीट जो होती है उसे हम कहते हैं वर्कबुक. अ वर्कबुक इज अ ग्रुप ऑफ वर्कशीट. इसको बेटा अपने 2 marks में डिफाइन करना था. जी बेटा अब हम चलते हैं हमारे लॉन्ग पोर्शन की तरफ. ये हमारा question number 1 है. डिस्कस डिफरेंट नेटवर्क मॉडल्स. हमारे पास 2 type के नेटवर्क मॉडल्स होते हैं, क्लाइंट सर्वर मॉडल, P2P मॉडल. आप बेटा यहाँ पिक्चर में देख सकते हैं ये हमारा क्लाइंट सर्वर मॉडल है जिसमें हमारे पास एक सर्वर कंप्यूटर होता है जो हमारे दूसरे क्लाइंट कंप्यूटर को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा होता है. जैसे बेटा फॉर एग्जांपल हम इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं. हम कंप्यूटर से जब इंटरनेट की सर्विसेज ले रहे होते हैं हम ऐसा क्लाइंट कंप्यूटर होते हैं जो हमें सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा होता है, जो हमें कंट्रोल कर रहा होता है उसे हम सर्वर कंप्यूटर कहते हैं. जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास कंप्यूटर लैब है. कंप्यूटर लैब में 20 कंप्यूटर्स हैं. उन 20 कंप्यूटर्स के बाद हमारे पास एक ऐसा कंप्यूटर है जो हमारे तमाम उस 20 कंप्यूटर्स को कंट्रोल कर रहा है और सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है.
अब हम बात करते हैं पीयर टू पीयर मॉडल। आप यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं, ये हमारा ऐसा नेटवर्क है, एक ऐसा मॉडल है जिसके अंदर कोई सर्वर कंप्यूटर नहीं है, कोई किसी को कंट्रोल नहीं कर रहा, सबका स्टेटस सेम है। तो बेटा आपने इस क्वेश्चन में आपने बताना था कि नेटवर्क मॉडल्स क्या होते हैं, इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या हैं, वर्किंग क्या है, आपने ये एक्सप्लेन करना था। हाँ जी, नेक्स्ट है जी, राइट अ नोट ऑन मॉडेम, ब्रीफली डिस्कस इट्स वर्किंग एंड फीचर्स। हाँ जी, हमने यहाँ पे ये एक्सप्लेन करना है कि मॉडेम क्या होता है, इसकी टाइप्स, इसकी वर्किंग और इसकी फीचर्स को हमने एक्सप्लेन करना है। हमारे पास तीन टाइप के मॉडेम होते हैं, एक्सटर्नल मॉडेम, इंटरनल मॉडेम और वायरलेस मॉडेम। एक्सटर्नल मॉडेम हमारे पास ऐसे मॉडेम होते हैं जिसको एक्सटर्नली अपने कंप्यूटर सिस्टम के साथ अटैच करते हैं। इंटरनल मॉडेम ऐसा होता है जिसको हम इंटरनली कंप्यूटर सिस्टम के अंदर अटैच करते हैं। वायरलेस मॉडेम हमारा ऐसा मॉडेम होता है जिसको हम सिग्नल्स के थ्रू अपने कंप्यूटर सिस्टम के साथ कनेक्ट करते हैं। तो बेटा ये हमारे तीन मॉडेम्स हैं जिसको आपने एक्सप्लेन करना था, इसकी वर्किंग और इसकी फीचर्स को डिस्कस करना था। जी बेटा, नेक्स्ट है जी, डिफाइन लैंग्वेज प्रोसेसर, डिस्कस डिफरेंट लैंग्वेज प्रोसेसर इन डिटेल। लैंग्वेज प्रोसेसर को हम ट्रांसलेटर भी कहते हैं। हम लैंग्वेज प्रोसेसर को इस्तेमाल करते हैं हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए। तो बेटा एक बात आपने हमेशा याद रखनी है, अक्सर बच्चे यहाँ पे लैंग्वेज प्रोसेसर में ये तीन टाइप्स लिखने के बजाय हाई लेवल लैंग्वेज लिख देते हैं। तो हमारे पास तीन टाइप के लैंग्वेज प्रोसेसर होते हैं, इंटरप्रेटर, कंपाइलर और असेंबलर। इंटरप्रेटर हमारा ऐसा ट्रांसलेटर है जो करता क्या है, हमारी हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है लाइन बाय लाइन, स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट। और जो कंपाइलर है, ये कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है एज अ होल। और असेंबलर हमारा ऐसा ट्रांसलेटर है जो सिर्फ असेंबली लैंग्वेज को कन्वर्ट करता है मशीन लैंग्वेज में। तो उम्मीद है आज का लेक्चर आपको समझ में आ गया होगा। सो गुड लक, स्टे ब्लेस, अल्लाह हाफिज़।